हाय मैंने नमस्कार गुड इवनिंग। देखो ये हूँ आज नजारा। आम एबे अच्छु एनएच उपरे पुरी बाईपास उपरे वर्षा टिके नाको होईची। एबे आपण देखि पाथुबे बादल केमती अच्छी बहुत कम देखा मिले ये सीन टा आपन को पूरा देखुची पूरा टोटल एनएच उपरे हुए तो आउ 5 वर्ष कि 6 वर्ष पर यही नजाराटा देखापी न मिल पारे बट जाओ देखा मिली।